إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. مرزا صاحب کا ایک اور جھوٹ سنے. روحانی خزائن جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 371. مرزا صاحب لکھتے ہیں کہ اور اولیاء گزشتہ کے کشوف نے اس بات پر قطعی مہر لگا دی کہ وہ 14ویں صدی کے سر پر پیدا ہوگا اور نیز یہ کہ پنجاب میں ہوگا. مرزا کہتا ہے کہ جو پہلے اولیاء گزرے ہیں ان اولیاء کے یعنی الہامات میں ان کو جو کشف ہوتا رہا ہے انہوں نے تو قطعی مور لگا دی. اچھا یاد رکھیں کہ یہاں قطعی مور جو ہے اولیاء نہیں لگا سکتے, یہ انبیاء لگا سکتے, کیونکہ انبیاء کی بات وہی ہوتی ہے, اولیاء کی بات تو وہی نہیں ہوتی. پہلا جو ایڈیشن تھا اس کتاب کا اس میں لکھا تھا انبیاء گزشتہ کے, لیکن بعد میں مرزائیوں نے اس کو اولیاء گزشتہ کر دیا. تو ہم پوچھتے ہیں کہ یہ جو اگلے اولیاء ہے کسی ولی سے کم از کم 3 اولیاء سے مرزائی حضرات یہ ثابت کریں جنہوں نے یہ لکھا ہو, قطعی مہر لگا رکھی ہو کہ مسیح موعود 14ویں صدی کے سر میں پیدا ہوگا اور نیز یہ کہ پنجاب میں ہوگا. یہ پنجابی مسیح موعود اس کا ثبوت دے دیں, لیکن اس کا ثبوت وہ قیامت تک نہیں دے سکتے. مرزا غلام احمد کا ایک اور جھوٹ آپ کو بتاؤں, جس کو بیان کرتے ہوئے میری زبان لرز رہی ہے, دل جو ہے وہ دھڑک رہا ہے, ذہن جو ہے اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہے مرزا کے ان الفاظ کو. لیکن میں اپنے مسلمان بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں, دکھانا چاہتا ہوں کہ مرزا کتنا بڑا کافر, گستاخ, کذاب اور دجال تھا. یہ روحانی خزائن جلد نمبر 17, اس کے اندر کتاب ہے جو کہ مرزا صاحب نے لکھی ہے میر علی شاہ صاحب گوڑلا والے جو پیر تھے, تحفہ گوڑلویا کے نام پر. اس کتاب کا نام ہے تحفہ گوڑلویا. اس کتاب میں یہ ہے عبارت ہے, یہ آشیا جو ہے جہاں میری انگلیاں ہیں, یہ آشیا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اس نے کتنا بڑا جھوٹ بھی بولا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین بھی کی. تحفہ گوڑلویا میں خزائن میں صفحہ نمبر 205 پر مرزا صاحب لکھتا ہے, کہتا ہے کہ اور خدا تعالی نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چھپانے کے لیے ایک ایسی ذلیل جگہ تجویز کی جو نہایت متعفن اور تنگ اور تاریک اور حشرات الارض کی نجاست کی جگہ تھی, مگر حضرت مسیح کو آسمان پر جو بہشت کی جگہ اور فرشتوں کی ہمسائیگی کا مکان ہے بلا لیا. اب بتلاؤ محبت کس سے زیادہ کی, عزت کس کی زیادہ کی, قرب کا مقام کس کو دیا اور پھر دوبارہ آنے کا شرف کس کو بخشا. یعنی مرزا صاحب اس عبارت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو کیا کہتا ہے, ذلیل جگہ, حالانکہ یہ انسان مرزا بذات خود ذلیل ترین انسان تھا. اس نے اپنے آپ کو کیڑوں سے نسبت دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر ہے اس کے بارے میں تو حدیث ہے صحیح بخاری مسلم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ماں بینا بیتی و ممبری روزہ تو میں نیاز الجنہ, میرے گھر اور قبر کے درمیان جنت کے باغوں میں سے باغ ہے. بلکہ مسلمانوں میں سے بعض کا یہ عقیدہ ہے
कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर जो है वो सारी कायनात से अफसल है। और बाज कहते हैं कि मक्का बैतुल्लाह जो है यारश उसको छोड़कर बाकी सब चीज़ों से अफसर है। इसमें मुसलमानों का कोई इख्तलाफ नहीं कि किसी मुसलमान का भी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर जो है वो इंतहाई आला अफजल जन्नत के बागों में से एक बाग है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर की तोहिन करने वाला भी वो असल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहिन करने वाला है, काफिर है, पक्का दज्जाल है। जिस तरह के शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने असारेमुल मसलूल में लिखा है, असारेमुल मसलूल अला शातिमुर रसूल में, कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जो आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर को बुरा कहे, चादर की तोहिन करे, तो वो भी काफिर है, वो वाजिबुल कत्ल है। यहाँ मिर्ज़ा साहब क्या कहते हैं, मिर्ज़ा क्या कहता है अल्लाह के रसूल सल्लम की कब्र के बारे में, कहता है एक ऐसी जलील जगह तजवीज़ की जो नहायत मुताफन मुताफन जिससे बदबू आती है, यानी मैं इसको पढ़ नहीं सकता हूँ। और फिर मिर्ज़ाइयों को गुस्सा आता है, वो कहते हैं कि आप हमारे नबी को कज़ाब दज्जाल कहते हैं, उसे ना कहें तो क्या कहें, ये रसूलों का गुस्ताख है, हमारे नबी का गुस्ताख, ईसा अलैहिस्सलाम का गुस्ताख, सारे पैगंबरों का गुस्ताख है और कज़ाब, और तारीख और अशरातुल अर्ज़ की नजासत की जगह कहते हैं। हम कहते हैं कि ये चीज़ें जो हैं मिर्ज़ा की कबर में लगती हैं, कादियान में जो उसकी कबर है ना मिर्ज़ा की, ज़रूर वो कबर जलील जगह है, मुताफन, तंग और तारीख और अशरातुल अर्ज़ की नजासत की जगह है मिर्ज़ा की कबर, और है भी वहाँ पर हिंदुओं के कंट्रोल में। तो मिर्ज़ा जो है ये बहुत बड़ा झूठा था। अल्लाह और रसूल पर जिस तरह मैंने आपके सामने शुरू में मौजू जो है बयान किया है कि ये अल्लाह रसूल पर और इसी तरह दूसरे लोगों पर ये झूठ बोलता था, उसका कोई एक झूठ नहीं है, उसके झूठों की भरमार है, झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ। मिर्ज़ा के झूठों में से एक उसकी पेशनगोइयाँ भी है। मिर्ज़ा साहब अपनी किताब खजाइन में, खजाइन को मैं इसलिए किताब कहता हूँ अगर से उसकी छोटी छोटी सी किताबें जमा है, क्योंकि अब सारी उसकी किताबों को मिर्ज़ाइयों ने जमा करके शाया कर दिए। असल में खजाइन में मिर्ज़ा की बहुत सी किताबें, छोटी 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 या बड़ी जो किताबें उसने लिखी हैं, तो सारी किताबों का मजमूआ है जो इसमें है। यानी मिर्ज़ा साहब ने अपनी किताब खजाइन में लिखा है, और बावजूद है कि मेरे इस इकरार के ये बात भी ज़ाहिर है कि किसी इंसान का अपनी पेशगोई में झूठा निकलना खुद तमाम तर रसवाइयों से बढ़कर रसवाई है। और इसी तरह खजाइन में 19 नंबर जिल्द सफ़ा नंबर 5 मिर्ज़ा साहब ये कहते हैं कि यह भी याद रहे कि कुरान शरीफ में बल्कि तौरात के बाद सहीफ़ों में भी ये खबर मौजूद है कि मसीह मौऊद के वक़्त ताउन पड़ेगी, बल्कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने भी इंजील में ये खबर दी है, और मुमकिन नहीं कि नबियों की पेशगोइयाँ टाल जाएं। तो मिर्ज़ा साहब ने अपनी जहली नबूवत का जो है मियार ये कायम किया है कि उनकी पेशगोइयों देखा जाए। तो मिर्ज़ा साहब की पेशगोइयों में से अब्दुल्ला आथम एक ईसाई पादरी था, उसके बारे में पेशगोई आपके सामने रखता हूँ, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर आ गया 291। अब्दुल्ला आथम नाम का एक ईसाई पादरी था जिसके साथ मिर्ज़ा साहब का मुनाजरा हुआ, 14 दिन मुनाजरा रहा। 14 दिन के बाद अब मिर्ज़ा साहब उसके बारे में बयान करते हैं, ये रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 6 और सफ़ा नंबर 291 और 292 पर मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि और आज रात जो मुझ पर खुला वो ये है कि जबकि मैंने बहुत तजर्रो और इब्तिहाल से जनाब इलाही में दुआ की, तो इस अमर में तू इस अमर में फैसला कर, और हम आज इस बंदे तेरे फैसला के सिवा कुछ नहीं कर सकते, तो उसने मुझे ये निशान बशारत के तौर पर दिया है कि इस बास में दोनों फरीकों में से जो फरीक आमदन झूठ को इख्तियार कर रहा है
और सच्चे खुदा को छोड़ रहा है और आजिज़ इंसान को खुदा बना रहा है, वो इन्हीं दिनों मुबासा के लिहाज से यानी फी दिन एक महीना लेकर यानी 15 माह तक हाविया में गिराया जाएगा और उसको सख्त जिल्लत पहुँचेगी बशर्ते के हक की तरफ रुजू न करे। और जो शख्स सच पर है और सच्चे खुदा को मानता है उसकी इससे इज्जत जाहिर होगी। और उस वक़्त जब ये पेशिनगोई जहूर में आवेगी, बाज़ अंधे सुजाखे किए जाएंगे और बाज़ लंगड़े चलने लगेंगे और बाज़ बहरे सुनने लगेंगे। और आगे लिखा है कि अगले सफ़े पर 293 पर, अगर ये पेशेंगोई झूठी निकली यानी वो फरीक जो खुदा ताला के नज़दीक झूठ पर है, वो 15 माह के अरसा में आज की तारीख से बस सजाए मौत हाविया में न पड़े तो मैं हर सजा के लिए के उठाने के लिए तैयार हूँ। मुझको जलील किया जाए, रू स्या किया जावे, मेरे गले में रस्सा डाल दिया जावे, मुझको फांसी दिया जावे, हर एक बात के लिए तैयार हूँ। और मैं अल्लाह जल्ला शानू की कसम खा कर कहता हूँ कि वह ज़रूर ऐसा ही करेगा, ज़रूर करेगा, ज़रूर करेगा। ज़मीन आसमान टल जाए पर उसकी बातें न टलेंगी। ये देख लें इसको, ये आपके सामने रिकॉर्ड हो रही है, ये सफ़ा है, इसके बाद ये दो सफ़े, ये पूरी उसकी इबारत मिर्ज़ा की अब्दुल्ला आथम ईसाई के बारे में मौजूद है और उसकी अपनी किताब में लिखी हुई। ये बयान ये 1893 5 जून 1893 में ये मिर्ज़ा साहब ने लिखा। अब हुआ क्या, मिर्ज़ा साहब का ये ख्याल था कि अब्दुल्ला आथम बूढ़ा आदमी है, मर जाएगा और मेरी नबूवत की दुकान चलेगी। लेकिन हुआ क्या, दिन पर दिन गुजरते गए। चूंकि पंडित लीख राम मारा गया था तो अब्दुल्ला आथम ने ईसाई ने एहतियात की, वो मुख्तलिफ मकानात बदलता रहा। एक दफ़ा उसको उसके मकान में किसी एक मकान में कोई आदमी आया और सांप छोड़कर चला गया, सांप को उन्होंने मारा। इसी तरह उस पर एक दफ़ा फायर भी हुई लेकिन वो मुख्तलिफ जगह बदलाता रहा और साल गुजर गया। साल का जो आखिरी दिन था ना मिर्ज़ा, साल का जो आखिरी दिन था उसमें मिर्ज़ा साहब जो हैं वो और उनके हवारी उनके मुरीदीन अल्लाह के आगे बहुत रोते रहे, बहुत दुआएं करते रहे कि अल्लाह करे अब्दुल्ला आथम मर जाए। ये बात सीरतुल बादी में भी लिखी हुई है। वो किसी कुएं के अंदर भी उन्होंने कुछ फेंके पत्थर और कुछ पड़ी है सूरतें। अगर मिर्ज़ा साहब को ज़रा भी ये यकीन होता ना, शक होता कुछ, ज़रा भी कुछ शक होता कि अब्दुल्ला आथम उसने तौबा कर ली है, तो मिर्ज़ा ऐलान करता, ये काम न करता। अब वो क्या, वो दिन गुजर गया, अगले दिन अब्दुल्ला आथम जिंदा मौजूद था। उसके बाद ईसाइयों ने अमृतसर में जुलूस निकाला, हिंदुस्तान का जो शहर अमृतसर है उसमें ईसाइयों ने जुलूस निकाला, जिस पर जिसमें हाथी भी लेके आए, वो हाथी पर अब्दुल्ला आथम को फिराया। पूरे शहर में उन्होंने कहा ये मिर्ज़ा झूठा है, इसको अल्लाह ने झूठा साबित किया। तो मिर्ज़ा ने कहा कि ये अब्दुल्ला आथम जो है डर गया था, इसे रुजू कर लिया। अगर वो डर जाता, रुजू करता, मुसलमान हो जाता तो वो इसका ऐलान करता, और अगर उसने रुजू कर लिया था तो ये जो मुद्दत मुकर्रर की गई थी जो मियाद, उसके बाद उसने कब रुजू किया। अगर उसने इस मियाद के दौरान रुजू कर लिया था, बस मिर्ज़ाई झूठ बोलते हैं ना, वो कहते हैं कि उसने तौबा कर ली, तो फिर मिर्ज़ा क्यों गया था अल्लाह के वो कुएं के पास और क्यों अल्लाह के सामने रोता था, और उसकी बीवियाँ भी, उसके बच्चे भी, औरतें बच्चे सब मुरीद कि या अल्लाह तबाह कर दे उसको, तबाह कर दे अब्दुल्ला आथम को। अगर उसने रुजू कर लिया तो क्यों उस पर दुआ करता है। अच्छा, तो मिर्ज़ा साहब उसने अब ये फरार बनाया, उसने कहा कि उसने रुजू कर लिया था। अब्दुल्ला आथम ने क्या किया, इसके बाद उसने मुसलमानों के खिलाफ किताब लिखी। 5-6 साल या कुछ अरसे के बाद वो फौत हुआ।
अच्छा मिर्जा साहब का ये जब ये दाव भी नाकाम गया ना, उसने एक और तरीका किया। उन्हें कहा कि अब्दुल्ला आथम अगर कसम उठाए ना, कसम, और मेरे साथ मुबालक करे तो साल के अंदर मर जाएगा। तो अब्दुल्ला आथम ने कहा कि ये जो इसने साल मुकर्रर किया था वो तो गुजर गया, मैं बच गया हूँ, और मिर्ज़ा साहब एक साल और बढ़ाना चाहता है कि किसी तरीके में मर जाओ, उसकी दुकानदारी चले। फिर उसने कहा कि देखो हमारे मज़हब में कसम उठाना हराम है, कसम खाना जो है हराम है। इंजील मत्ती की इंजील में लिखा हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुम कसम ना खाओ। उसने कहा कि ये मेरे मज़हब के खिलाफ मुझसे क्यों कसम यानी कराना चाहता है। तो खैर मिर्ज़ा साहब ने कसम पर दबाव लगा रखा। तो उसने कहा कि फिर मैं एक तरीके पर कसम खाता हूँ। वो बात यह है कि मिर्ज़ा साहब अपने आप को मुसलमान समझते हैं जबकि मुसलमान उसको काफिर समझते हैं। तो मैं भी मिर्ज़ा को मुसलमान नहीं मानता हूँ। मिर्ज़ा खंजीर खाकर कसम उठाए और कहे कि मुसलमान हूँ तो मैं भी कसम उठाता हूँ। ना मिर्ज़ा ने खंजीर खाया और ना उसने कसम खाई। तो खैर ये अब्दुल्ला आथम वाली पेशनगोई मिर्ज़ा की बिल्कुल झूठी साबित हुई। इसकी जो तावीलें वो ईसाई कर ए मिर्ज़ाई करते हैं वो सब झूठे हैं। उनसे हम ये चैलेंज करते हैं कि उसका सबूत दें गैर जानदार ज़राए से कि अब्दुल्ला आथम तौबा कर गया था या उसने वो डर गया था या रुजू कर लिया था। वो सबूत क्या मतलब इसका सबूत नहीं पेश कर सकते। मिर्ज़ा की इसके अलावा और भी पेशन गोई है। मिसाल के तौर पर मुहम्मदी बेगम के बारे में जो उसने पेशन गोई की थी कि ये मेरी बीवी बनेगी, वो कोई बीवी नहीं बनी। इसी तरह और भी, और उसके झूठों में से मिर्ज़ा का एक और झूठ आपको दिखाऊं। रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 337 मिर्ज़ा साहब लिखते हैं सफ़ा नंबर 337 लिखते हैं जी, मसलन सही बुखारी की वो हदीसें जिनमें आखिरी ज़माना में बाज़ खलीफों की नस्बत खबर दी गई है, ख़ासकर वो खलीफा जिसकी नस्बत बुखारी में लिखा है कि आसमान से उसकी नस्बत आवाज़ आएगी कि हाज़ा खलीफतुल्लाहिल महदी। अब सोचो कि ये हदीस किस पाया और मर्तबा की है जो ऐसी किताब में दर्ज है जो असहल कुतुबादा किताब लाए। यानी मिर्ज़ा साहब ये लिख रहे हैं कि सही बुखारी में ये हदीस लिखी हुई है कि हाजा खलीफतुल्लाह मादी, आसमान से आवाज़ आएगी। हम ये कहते हैं मिर्ज़ाइयों से कि ये हदीस सही बुखारी में कहाँ लिखी हुई है, सही बुखारी से हमें दिखाओ। सही बुखारी से ये हमें निकाल कर दें। तो बाद मिर्ज़ाई ये कहते हैं कि ये मिर्ज़ा साहब को गलती लग गई, साफ हुआ है। हम कहते हैं तुम तो इसको साफ कह दो, गलती कह दो, जो भी कह दो, मिर्ज़ा साहब का ये झूठ है सही बुखारी पर। और मिर्ज़ा साहब जो है उसकी गलती आम उलमा की गलती की तरह तो है नहीं। ठीक है उलमा को गलती लग सकती है, लेकिन मिर्ज़ा तो अपने आप को ये कहता था कि मुझे हिलाम होता है। वो कहता था कि मैं मुहद्दस हूँ, वो कहता था मैं मेहदी हूँ, कहता था मैं ईसा हूँ, कहता था मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ। तो नबी और रसूल को रिवायत में तो गलती नहीं लगती ना। ये हो सकता है कि नबी नबी नमाज पढ़ते हुए भूल जाए, हाँ जी, या इस तरह का जो मसला है ताकि लोगों को नमाज पढ़ने का तरीका पता लगे कि भूलने पर क्या होता है। लेकिन ये तो नहीं होता कि नबी अगर कोई रिवायत बयान करे तो रिवायत झूठ हो। यानी बात हो मूसा अलैहिस्सलाम की और कहे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा है। अच्छा ये जिस हदीस को उसने मंसूब किया ना मिर्ज़ा ने सही बुखारी के साथ, या एक और अहम मज़े की बात यह है कि यह हदीस बज़ात खुद ज़यीफ़ है, यह सही हदीस नहीं है। ये सुनन इब्ने माजा में मुस्तदरकुल हाकिम में मौजूद है, बाज़ उलमा इसको सही करार दिया, लेकिन यह हदीस ज़यीफ़ है। इसमें सुफियान सोरी मुदलिस रावी है। इस हदीस को शेख अलबानी ने भी ज़यीफ़ करार दिया है और इसकी सनद भी ज़यीफ़ है। तो ज़यीफ़ हदीस को मिर्ज़ा साहब सही बुखारी से मंसूब करके कहते हैं कि मसलन
صحیح بخاری کی وہ حدیثیں جن میں آخری زمانہ میں بعض خلیفوں کی نسبت خبر دی گئی ہے، خاص کر وہ خلیفہ جس کی نسبت بخاری میں لکھا ہے کہ آسمان سے اس کی نسبت آواز آئے گی کہ ہاذا خلیفۃ اللہ المہدی۔ پھر کہتے ہیں مرزا صاحب اب سوچو کہ یہ حدیث کس پایا اور مرتبہ کی ہے جو ایسی کتاب میں درج ہے جو اصحاب کتب کتاب اللہ۔ ہم کہتے ہیں کہ ابن ماجہ بھی اصحاب کتب کتاب اللہ ہے، اگر اس کو غلطی لگ گئی تو اصحاب کتب کیوں کہتا ہے، یہ غلطی نہیں ہے، یہ صاحب نہیں ہے، کوئی کاتے بھی غلطی نہیں ہے، جان بوجھ کر صحیح بخاری پر جھوٹ بولتا ہے اور پھر اس کا حافظہ نہیں ہے، دوسری جگہ کہتا ہے کہ صحیح بخاری میں مہدی والی حدیث نہیں ہے۔ تو جھوٹے آدمی کا حافظہ نہیں ہوتا، وہ اس کو بات یاد ہی نہیں رہتی کہ میں نے پہلے کیا کہا ہے اور اب کیا کہہ رہا ہوں۔ مرزا صاحب کے جھوٹوں میں سے ایک اور جھوٹ، چونکہ آج کا موضوع ہے اکاذیب مرزا غلام القادیانی کے، اور یہ یاد رکھیں کہ جس آدمی کا اگر جھوٹا ہونا ثابت ہو جائے نا، جھوٹا ہونا ثابت ہو جائے تو وہ نہ پھر نبی ہے، نہ رسول ہے، نہ کوئی وہ محدث ہے، نہ مجدد ہے، نہ اسے کوئی حلام ہوتا ہے، وہ اتنے کذاب اور دجال ہے، جھوٹا ہے۔ کسی آدمی کا ایک جھوٹ بھی ثابت ہو جائے تو وہ جھوٹا ہے اللہ کے یہاں۔ مرزا صاحب روحانی خزائن جلد نمبر 21 صفحہ 410، اس میں مرزا صاحب لکھتے ہیں دیکھو تفسیر ثنائی کے اس میں بڑے زور سے ہمارے اس بیان کی تصدیق موجود ہے۔ یہ مرزا صاحب اب جو لکھ رہے ہیں نا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے خلاف، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے توہین کی، انبیاء کی توہین کی، صحابہ کی توہین کی، اسی طرح اور امت کے اولیاء ان کی علماء کی توہین کی، گستاخی کی مرزا نے۔ تو اس عبارت میں وہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی گستاخی کرتا ہے۔ مرزا لکھتا ہے دیکھو تفسیر ثنائی کے اس میں بڑے زور سے ہمارے اس بیان کی تصدیق موجود ہے، اور اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے نزدیک یہی معنی ہے، مگر صاحب تفسیر لکھتا ہے کہ آگے سے وہ دو کامے لگائے مرزا صاحب نے، ابو ہریرہ فہم قرآن میں ناقص ہے اور اس کی درایت پر محدثین کو اعتراض ہے۔ ابو ہریرہ میں نقل کرنے کا مادہ تھا اور درایت اور فہم سے بہت ہی کم حصہ رکھتا تھا۔ یہ روحانی خزائن ہے، یہ کاموں میں عبارت لکھی ہوئی جلد نمبر 21 صفحہ نمبر 410۔ اس عبارت میں مرزا صاحب کہتے ہیں کہ تفسیر ثنائی والے وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فہم قرآن میں ناقص تھے۔ میں تمام مرزائیوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ تفسیر ثنائی دو ہی تفسیریں ہو سکتی ہیں، ایک ثناء اللہ مرسلی رحمۃ اللہ علیہ جن کے ساتھ بدوا میں مرزا مر گیا، ان کے ساتھ بدوا کی اس نے ان کے بارے میں، جن کا میں انشاءاللہ آخر میں ذکر کروں گا، ان کی تفسیر ثنائی میں بھی ایسی کوئی عبارت لکھی ہوئی نہیں، یا وہ تفسیر مظہری جو ہے ثناء اللہ کی جسے تفسیر ثنائی کہا جا سکتا ہے اس میں سے یہ نکال دیں، دونوں تفسیروں میں یہ عبارت کوئی بھی نہیں لکھی ہوئی کہ تفسیر ثنائی والا یہ لکھتا ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فہم قرآن میں ناقص ہے۔ تو یہ مرزا صاحب نے جھوٹ لکھا ہے تفسیر ثنائی پر بھی، اور اسی طرح اس نے جو لکھا ہے کہ محدثین کرام کو اعتراض ہے یہ بھی غلط ہے، کسی محدثین میں سے کسی کو بھی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی درایت پر اعتراض دے، جھوٹ لکھا بالکل۔ ظاہر ہے کہ جو آدمی جھوٹا ہوتا ہے وہ اس کو تو جھوٹ میں مزہ آتا ہے، وہ تو جتنا جھوٹ پر جھوٹ بولتا جائے نا وہ پھر بھی کہتا ہے کہ میں سچا ہوں۔ وہ ایک مجھے یاد آ گیا لطیفہ، پشاور میں ایک بڑا چور ہم نے پکڑا تھا اور اس سے چوری کا مال برآمد بھی ہو گیا تھا، اس نے چوری کی تھی اور پھر وہ چوری کا مال 1,00,000 سے زیادہ رقم سے برآمد ہو گئی، پولیس والوں نے اس کو پکڑ لیا، اچھا اور پکڑا بھی وہ میری وجہ سے گیا، میرے ایک عربی دوست ہے نا، عربی دوست کے بچوں سے اس نے رقم چرائی ہے، اور اس کے بعد جب میں وہاں پہنچا ہوں تو چونکہ وہ پشتو بول رہا تھا تو اس کی پشتوں میں سے میں نے اس کے بیان سن لیا کہ وہ رقم میں نے لی ہے، وہ سمجھتا تھا کہ یہ عربی ہے اور مجھے اس کو میرا اس کو علم نہیں تھا کیونکہ میرا اس وقت عربی لباس تھا۔ اس کے بعد اس کو پولیس والوں نے گرفتار کر لیا، حوالات بند کر دیا،
तो वो मुझे कहता था अवलाद से, कहता था उस्ताद जी आप मेरी सिफारिश करें, मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। मेरे कहा अल्लाह के बदले पैसे तुझसे बरामद हुई, तेरे अब जो रकम तूने चुराई है वो पुलिस वालों ने बरामद कर दी, वो हमें दे दी, और कहता है कि मैं बेगुनाह। मिर्ज़ा साहब भी झूठ बोलता है और उसकी तरह वो कहता है कि भाई जो है भाई झूठा नहीं हूँ, ये सच्चा हूँ। कभी कहता है ईसा अलैहिस्सलाम फलस्तीन में फौत हुई, कभी कहता है कश्मीर में फौत हुई, कभी क्या कहता है कभी क्या कहते हैं। इसी सिलसिले में अब ये जो और भी बहुत से हवाले हैं, मेरा ख्याल है कि इन्हीं हवालों पर इत्तफाक करते हैं और आखिर में शेखुल इस्लाम वाला मिल गया। अच्छा, वो जो हवाला था ना कि पेशनगोइयों के बारे में, वो उसी जिल्द में जिसका यानी मैंने हवाला दिया था, जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 382, उसी में ये इबारत मौजूद है, ये तो रिकॉर्ड हुई है। इसमें मिर्ज़ा साहब ने लिखा है, और बावजूद मेरे इस इकरार के, ये बात भी जाहिर है कि किसी इंसान का अपनी पेशनगोई में झूठा निकलना खुद तमाम रसवाइयों से बढ़कर रसवाई है, ज़्यादा इसे क्या लिखूँ। यानी जो आदमी झूठा साबित हो जाए ना, सबसे बड़ी रसवाई। अब मैं मिर्ज़ा साहब की बताता हूँ, मुझे दे दें जी वो इश्तिहारात आखिरी जिल्द। शेखुल इस्लाम अब्बुल वफा सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि मेरे उस्तादों के उस्ताद थे, मेरे उस्ताद शेख अबू मोहम्मद बदीउद्दीन राशदी असिंदी रहमतुल्लाह अलैह, शेखुल इस्लाम सनाउल्लाह अमरसरी के शागिर्द थे। सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों में बहुत मशहूर आलिम गुजरे हैं, तो उनके बारे में अब मिर्ज़ा साहब ने क्या लिखा है, ये सारा बयान मिर्ज़ा साहब का ये 2 सफ़े ये सुनने के काबिल है। ये 2 सफ़े मैं आपके सामने पढ़ूँ, ये मेरे हाथ में किताब है, इसका नाम है मजमू इश्तियारात। ये मिर्ज़ा साहब ने जो इश्तियारात शाये किए थे उनका मजमू है, और इसके जिल्द नंबर 2 है और सफ़ा है 225, सफ़ा है 705 और 706। इश्तिहार नंबर है यानी 285, सफ़ा नंबर 705 706। ये सफ़ा है, ये जिस मेरी इंग दिया, ये सफ़ा, ये सारा मैं पढ़ूंगा इंशाल्लाह, और इसके बाद ये दूसरा सफ़ा भी। सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बारे में मिर्ज़ा साहब क्या लिखते हैं जी, वो मिर्ज़ा पर बहुत रद्द करते थे, मिर्ज़ा को झूठा कहते थे, दज्जाल कहते थे, उनका रिसाला जो था आले हदीस उसमें रद्द करते थे, फातह कादियान का लकब उनको मिला है। मिर्ज़ा कहता है कि मौलवी सनाउल्लाह साहब अमरसरी के साथ आखिरी फैसला, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम यस्तमीउनक अहक्कुन हु कुल ई व रब्बी इन्नहुल हक। ये सारी मिर्ज़ा की इबारत है और आगे भी मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं, बख़िदमत मौलवी सनाउल्लाह साहब अस्सलामु अला मन तबल हुदा, मुद्दत से आपके परचा आले हदीस में मेरी तकजीब और तफसीक्स का सिलसिला जारी है, हमेशा मुझे आप अपने इस परचा में मर्दूद व मर्दूद कज़ाब दज्जाल मुफसिद के नाम से मंसूब करते हैं और दुनिया में मेरी नस्बत शोहरत देते हैं कि ये शख्स मुफ्तरी और कज़ाब और दज्जाल है, और इस शख्स का दावा मसीह मौऊद होने का सरासर इफ्तरा है। मैंने आपसे बहुत दुख उठाया और सब्र करता रहा, मगर चूंकि मैं देखता हूँ कि मैं हक के फैलाने के लिए मामूर हूँ और आप बहुत से इफ्तरा मेरे पर करके दुनिया को मेरी तरफ से रोकते हैं और मुझे इन गालियों और इन तोहमतों से और इन अल्फाज से याद करते, इन गालियों और इन तोहमतों और इन अल्फाज से याद करते हैं कि जिनसे बढ़कर कोई लफ्ज सख्त नहीं हो सकता। अगर मैं ऐसा ही कज़ाब और मुफ्तरी हूँ जैसा कि अक्सर औकात
आप अपने हर एक परचा में मुझे याद करते हैं तो मैं आपकी ज़िंदगी में ही हलाक हो जाऊंगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि मुफसिद और कज़्ज़ाब की बहुत उम्र नहीं होती। और आखिर वो जिल्लत और हसरत के साथ अपने अशद दुश्मनों की ज़िंदगी में ही नाकाम हलाक हो जाता है, और उसका हलाक होना ही बेहतर होता है ता खुदा के बंदों को तबाह ना करें। और अगर मैं कज़्ज़ाब और मुफ्तरी नहीं हूँ और खुदा के मुकालमा और मुखातबा से मुशर्रफ हूँ और मसीह मौऊद हूँ, तो मैं खुदा के फजल से उम्मीद रखता हूँ कि सुन्नतुल्लाह के मुआफिक आप मुकज़्ज़िबीन की सज़ा से नहीं बचेंगे। बस अगर वो सज़ा जो इंसान के हाथों से नहीं बल्कि माज़ खुदा के हाथों से है, जैसे ताऊन, हैज़ा वगैरह मोहलक बीमारियां आप पर मेरी ज़िंदगी में ही वारद ना हुई, तो मैं खुदा ताला की तरफ से नहीं, ये किसी इल्हाम या वही की बिना पर पेशगोई नहीं, माज़ दुआ के तौर पर मैंने खुदा से फैसला चाहा। और मैं खुदा से दुआ करता हूँ कि मेरे मालिक बसीर व कदीर, जो अलीम व खबीर है, जो मेरे दिल के आलात से वाकिफ़ है, अगर ये दावा मसीह मौऊद होने का माज़ मेरे नफ्स का इफ्तरा है और मैं तेरी नज़र में मुफसिद और कज़्ज़ाब हूँ और दिन रात इफ्तरा करना मेरा काम है, तो ए मेरे प्यारे मालिक, मैं आजी से तेरी जानब में दुआ करता हूँ कि मौलवी सनाउल्लाह साहब की ज़िंदगी में मुझे हलाक कर और मेरी मौत से उनको और उनकी जमात को खुश कर दे, आमीन। ये आमीन भी मिर्ज़ा साहब लिख रहे। मगर ए मेरे कामिल और सादे खुदा, अगर मौलवी सनाउल्लाह इन तोहमतों में जो मुझ पर लगाता है हक पर नहीं, तो मैं आजी से तेरी जानब में तेरी जनाब में दुआ करता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में ही इनको नाबूद कर, मगर ना इंसानी हाथों से बल्कि ताऊन और हैज़ा वगैरह अमराज मोहलिका से, बजो इस सूरत के वो खुले खुले तौर पर मेरे रूबरू और मेरी जमात के सामने इन तमाम गालियों और बदजुबानियों से तोबा करें जिनको वो फर्ज मनसबी समझ कर हमेशा मुझे दुख देता है, आमीन या रब्बल आलमीन। मैं उनके हाथ से बहुत सताया गया और सब्र करता रहा, मगर अब मैं देखता हूँ कि उनकी बदजुबानी हाथ से गुजर गई। वो मुझे उन चोरों और डाकुओं से भी बदतर जानते हैं जिनका वजूद दुनिया के लिए सख्त नुकसान रसा होता है, और उन्होंने इन तोहमतों और बदजुबानियों में आयत ला तक्फ मा लिसा का भी इल्म पर भी अमल नहीं किया और तमाम दुनिया से मुझे बदतर समझ लिया और दूर दूर मुल्कों तक मेरी नस्बत ये फैला दिया कि यह शख्स दर हकीकत मुफसिद और ठग और दुकानदार और कज़्ज़ाब और मुफ्तरी और नहायत दर्जा का बद आदमी है। सो अगर ऐसे कलमात हक के तालबों पर बद असर न डालते तो मैं उन तोहमतों पर सब्र करता, मगर मैं देखता हूँ कि मौलवी सनाउल्लाह इन्हीं तोहमतों के ज़रिए मेरे सिलसिले को नाबूद करना चाहता है और इस इमारत को मुनहदम करना चाहता है जो तू ने ए मेरे आका और मेरे भेजने वाले अपने हाथ से बनाई है। इसलिए अब मैं तेरे ही तकद्दस और रहमत का दामन पकड़कर तेरी जनाब में मुल्तजी हूँ कि मुझ में और सनाउल्लाह में सच्चा फैसला फरमा, और वो जो तेरी निगाह में दर हकीकत मुफसिद और कज़्ज़ाब है उसको सादिक की ज़िंदगी में ही दुनिया से उठा ले, या किसी और नहायत सख्त आफत में जो मौत के बराबर मुबतला कर, ए मेरे प्यारे मालिक तू ऐसा ही कर, आमीन सुम्मा आमीन। रब्बना अफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिलहक व अंता खैरुल फातिहीन, आमीन। बिल आखिर मौलवी साहब से इल्तिमास है कि मेरे इस तमाम मजमून को अपने पर्चा में छाप दे और जो चाहे उसके नीचे लिख दे, अब फैसला खुदा के हाथ में है। अर राकिब अब्दुल्ला समद मिर्ज़ा गुलाम अहमद अल मसीह अल मौऊद, तारीख लिखी आगे, ये मसीह मौऊद अपने आप को वो लिख रहे हैं, तारीख लिखी 15 अप्रैल 1907 मुताबिक यकम रबी अव्वल 1325 रोज़ दोशंबा, ये मिर्ज़ा साहब का नीचे लिखा। यह आपने सारा बयान सुन लिया जिसमें शेखुल इस्लाम सनाउल्लाह मुरसरी के बारे में वो दुआ करता है अल्लाह से, ये कोई दुआए मुबाला नहीं है, ये नहीं है कि वो मुबाला करते, दुआ करता है अल्लाह से कि अल्लाह हम दोनों में से जो सच्चा है वो जिंदा रहे और जो झूठा है उसको सच्चे की ज़िंदगी में हलाक कर दे, और हलाक भी करना है ताऊन या हिज़े की मर्ज़ी। समझ आ गई बात? ये मिर्ज़ा साहब की दुआ थी। अच्छा, इसके बाद मिर्ज़ा साहब ने क्या किया,
खजाइन जेल नंबर 15 सफा नंबर 210 ये भी नहीं। अच्छा ये मेरे हाथ में तस्करा किताब है, इस दुआ के बाद इसके 717 सफ़े पर सात सौ ग्यारह सफ़े पर मिर्ज़ा साहब क्या उनका क्या इनाम लिखा हुआ है, लिखा है कि उजीबो दावत दाए, ये देखिए उजीबो दावत दाए, नीचे लिखा है इसकी तशरीह में, मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूँ। फिर आगे लिखा है ये इल्हाम हुजूर की उस दुआ के जवाब में है जो हुजूर ने मौलवी सनाउल्लाह साहब के मुतलक की थी, यानी इसको मुरतब करने वाला कादियानी लिखता है कि ये जो है यानी ये इल्हाम जो लिखा हुआ है कि मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ ये सनाउल्लाह और सरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में थी। चुनाचे हुजूर फरमाते हैं सनाउल्लाह के मुतलक जो कुछ लिखा गया है ये दरअसल हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदाई की तरफ से उसकी बुनियाद रखी गई है। एक दफ़ा हमारी तवज्जो इसकी तरफ हुई और रात को तवज्जो उसकी तरफ थी और रात को ऐलान हुआ कि उजीबो दावत दाए, यानी मिर्ज़ा साहब को अब ये दूसरा ऐलान हुआ है कि जो मैंने दुआ की है ना ये दुआ कबूल होगी, मैं कबूल करता हूँ। इसी तरह सफ़ा नंबर 210। अच्छा जी ये रूहानी खजाइन की 15वीं जिल्द है मेरे हाथ में, ये इन तीनों चीज़ों को आप मिला कर समझेंगे ना, अभी मैं इंशाल्लाह आपके सामने तफसील बयान करता हूँ। 15वीं जिल्द में सफ़ा नंबर 210 पर ये लिखा है उजीब कुल्ला दुआए का इल्ला फी शुरकाए का, ये कहता है और दुआ के बाद ये इलाम हुआ, इसने दुआ की ना फिर इलाम क्या हुआ, ये उसने लिखा है कि उजीब कुल्ला दुआए का इल्ला फी शुरकाए का। फिर लिखता है तर्जमा मिर्ज़ा साहब खुद, यानी मैं तेरी सारी दुआएं कबूल करूंगा मगर शुरका के बारे में नहीं, यानी उसको यानी तेरे जो शरीक हैं तेरे जो रिश्तेदार हैं करीबी इनके बारे में नहीं, बाकी यानी मिर्ज़ा साहब खुद लिखता है कि मेरी सारी दुआएं अल्लाह कबूल करेगा, तो अल्लाह ने उसकी बाकी दुआएं तो खैर कबूल ना की लेकिन ये दुआ कबूल हो गई। मिर्ज़ा साहब ये समझता था कि ये बूढ़ा आदमी है मर गया तो मेरी जो है नबूवत की दुकानदारी चलेगी और मैं मर गया तो मेरी कब्र पर कौन लात मारने के लिए आएगा। ये 1907 की ये बात है दुआ, इसके एक साल बाद क्या हुआ 1908 में क्या हुआ सीरत और माली मुझे, अब 1908 के बाद क्या हुआ मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कह रहा हूँ, ये मेरे हाथ में अब किताब आ गई है सीरतुल महदी, इसको लिखा है मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने, ये मिर्ज़ा का बेटा था और पता नहीं उनका ये मिर्ज़ायों का तीसरा गालिबन खलीफा है कि क्या चीज़ है, और फिर इसका बेटा था फिर उसका बेटा मिर्ज़ा ताहिर वो भी मार गया है, अब कोई उसका और होगा। अच्छा जी अब यानी 1907 की दुआ है ना, उसके बाद अब आ गया जी 1908 आ गया। अच्छा जी लिखने वाला मिर्ज़ा का बेटा है, ये है जी सीरतुल महदी, इसको भी रिकॉर्ड कर लें, ये सीरतुल महदी है। इसका ये सफ़ा यहाँ से नीचे जो इबारत है इबारत आ रही, अच्छा आगे भी अगले सफ़े पर भी है। तो अब मिर्ज़ा साहब का बेटा लिखता है कहता है और हज़रत मसीह मौऊद की वफ़ात का ज़िक्र आया तो वालदा साहिबा ने फरमाया, सनद बिल्कुल सही है क्योंकि रवायत करने वाला अपनी माँ से बयान करता है मिर्ज़ा की बीवी से, मिर्ज़ा की बीवी उसके पास ही ना, मिर्ज़ा ने कहा था ना कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में, जिस तरह की उसकी किताब तस्करा में लिखा हुआ है,
ये तस्करा में है जी, इस किताब में लिखा हुआ है, और मरा कहाँ, लाहौर में, मक्का मदीना तो उसको नसीब ही नहीं हुआ। अच्छा, तो लाहौर में उसकी बीवी मिर्ज़ा बशीर की माँ पास थी, तो वो बयान कर दिया मिर्ज़ा की हालात 1908 में। तो वालदा साहिबा ने फरमाया कि हज़रत मसीह मौऊद को पहला दस तो खाना खाने के वक़्त आया था, मगर उसके बाद थोड़ी देर तक हम लोग आपके पाँव दबाते रहे और आप आराम से लेटकर सो गए और मैं भी सो गई, लेकिन कुछ देर के बाद आपको फिर हाजत महसूस हुई और गालबन एक या दो दफ़ा रफ हाजत के लिए आप पाखाना तशरीफ ले गए। उसके बाद आपने ज़्यादा ज़ोफ़ महसूस किया तो अपने हाथ से मुझे जगाया, मैं उठी तो आपको इतना ज़ोफ़ था कि आप मेरी चारपाई पर ही लेट गए और मैं आपके पाँव दबाने के लिए बैठ गई। थोड़ी देर के बाद हजरत साहब ने फरमाया तुम अब सो जाओ, मैंने कहा नहीं मैं दबाती हूँ। इतने में आपको एक और दस्त आया, मगर अब इस कदर ज़ोफ़ था कि आप पखाना ना जा सकते थे, अब चारपाई पर ही दस्त आया, इसलिए मैंने चारपाई के पास इंतज़ाम कर दिया और आप वहीं बैठकर फारिग हुई और फिर उठकर लेट गए और मैं पाँव दबाती रही, मगर ज़ोफ़ बहुत हो गया था। उसके बाद एक और दस्त आया और दस्त लगी हुई उसको, और फिर आपको एक के आई, यानी उल्टी के भी शुरू हो गई, दस भी शुरू हुई, हैज़ा इसी को कहते। मिर्ज़ा ने कहा था ना कि अल्लाह झूठे को हलाक कर दे हैज़े के साथ, ताऊ के साथ। अब उसकी जो दुआ थी तो उसे कबूल होना था, ये एक दुआ कबूल हुई इसकी बेचारे की। जब आप के से फारे होकर लेटने लगे तो इतना ज़ोर था कि आप लेटते लेटते पुश्त के बाद चरपाई पर गिर गए और आपका सर चरपाई की लकड़ी से टकराया और हालत और दिगरगू हो गई। इस पर मैंने घबरा कर कहा अल्लाह ये क्या होने वाला है, तो आपने फरमाया ये वही है जो मैं कहा करता था। खाकसार ने वालदा साहिबा से पूछा क्यों कहा करता था, यानी सनाउल्ला मुरसरी को कहा करता था, ये मुमकिन इसे को और ही बुला देता हूँ, लेकिन हो वही राय जो सनाउल्ला मुरसरी रहमतुल्लाह अलैह को जो कहा करता था। खाकसार ने वालदा से पूछा कि क्या आप समझ गई थी कि हजरत साहब का क्या मंशा है, वालदा ने फरमाया हाँ। वालदा साहिबा ने यह फरमाया कि जब हालत ख़राब हुई और ज़ोर बहुत हो गया तो मैंने कहा क्या मौलवी साहब हज़रत मौलवी नूरुद्दीन साहब को बुला लें, आपने फरमाया बुला लो, नहीं फरमाया महमूद को जगा लो। तो ये है जी मिर्ज़ा साहब की मौत। मिर्ज़ा साहब 1908 में फौत हो गया, उसने अल्लाह के आगे दुआ की थी कि अल्लाह झूठे को हलाक कर दे सच्चे के सामने। तो सच्चा जो था मौलाना सनाउल्लाह मुरसरी रहमतुल्लाह अलैह वो ज़िंदा रहे, और उसके बाद अल्लाह ने उनको ज़िंदगी इतनी लंबी दी कि पाकिस्तान बनने के बाद फौत हुई, 1948 में फौत हुई। बल्कि इसके पाकिस्तान बनने से पहले मिर्ज़ा की मौत के बाद एक बड़ा मुनाजरा उन्होंने जीता है, जो मिर्ज़ाई मिर्ज़ा कासिम कासिम अली के क्या नाम था उसके साथ हुआ था इनका मुनाजरा, जिसमें तीन जो है वो जज थे, और मुनाजरा इसी दुआ पर हुआ था कि मिर्ज़ा मेरी दुआ की वजह से मरा है या क्या हुआ है। मिर्ज़ा ही कहते थे नहीं ये तो दुआएं मुबाला थी, सनाउल्लाह मुरसरी साहब ने इनकार कर दिया तो इसलिए वो हलाक नहीं हुए वगैरह, जिस तरह के वो मैं कहता हूँ कि चोर तो अपनी चोरी मानता नहीं। तो उसमें तीन जज थे, एक मिर्ज़ाई था जज, एक मुसलमान था और एक सिख था, सिख को सरपंच कहा गया था। उस अदालत में 300 रुपया जो है ना जुर्माना था कि अगर मिर्ज़ाई झूठे साबित होंगे 300 रुपये जुर्माना देंगे, उन्होंने 300 रुपये जमा कराए थे। इस मुनाजे की रुदात छपी हुई है, हमारे पास ही मौजूद है, आम दुनिया को पता है। मुनाजरा ख़त्म होने के बाद सरपंच ने सिख ने फैसला किया कि मुसलमान जीत गए मिर्ज़ाई हार गए, और 300 रुपया जो है वो सनाउल्लाह मुरसरी रहमतुल्लाह अलैह को इनाम मिला। वो 300 रुपया उस जमाने में उन्होंने फिर उससे वो फैसला कादियान क्या नाम है वो यानी फातह कादियान वो शाय की है, जिसमें ये पूरी कार्रवाई उन्होंने बयान की। तो ये जो हवाले मैंने आपके सामने बयान किए हैं ये असल किताबों से, रूहानी खजाइन से, मजमू इश्तहारात से और सीरत उल मादी से आपके सामने रखे हैं, और यहाँ पर वीडियो में हमने इसको रिकॉर्ड भी करा दिया है। कोई आदमी भी अब ये नहीं कह सकता कि ये जो है ये ज़ुबैर अली ज़ई ने अपनी तरफ से कह गए हैं, ये हमारे ऊपर वैसे ही तोहमत लगा रहा है। तो इसी पर आज का यानी पैगाम ये प्रोग्राम जो है ये ख़त्म करते हैं। अब अगर कोई सवाल जवाब है तो साथ ही सवाल जवाब कर सकते हैं।
वकूल कौली हाजा वस्तखरुल्लाह अली वली साहिरिल मुस्लिमीन।